आसाम बन्या मृत्यु संख्या 68। आसाम रे बन्या स्थिति रे सामान्य सुधार आसीथिले मध्य संकट एपर्यंत टली नाही। गत 24 घंटा मध्य आउ 2 जन को प्राणहानि हेबा परे राज्य रे बन्या जनित मृत्यु संख्या 68 को वृद्धि पाई। एबे भी 5 जिल्ला 5.24 लाख रु अधिक लोक प्रभावित होइथिबा बेले अनेक लोक रिलीफ शिविर रे आश्रय नहीं। चराईदेव, गोलाघाट, जोरहाट, नगाँव और शिवसागर जिला एवं भी बन्या प्लावित रही। चराईदेव रे प्राय 1.9 लाख लोक प्रभावित होई सबुठारु बेसी क्षतिग्रस्त होइछन्ति। मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा सूचना अनुसार सरकार एवं रिलीफ परिवर्ते पुनरुद्धार और पुनर्वास उपरे अधिक गुरुत्व आरोप करुछन्ति। रास्ताघाट नष्ट हो जाइथिबा स्थान रे हेलिकॉप्टर जरिया रे जरूरी सामग्री पहुंचा जाउथिबा से प्रकाश करछन्ति। प्रशासन पक्षरु जोरसोर रे उद्धार एवं रिलीफ कार्य जारी रही। 4टी जिल्ला रे मोट 354 रिलीफ शिविर और रिलीफ बंटन केन्द्र कार्य करछि, जेउथरे वर्तमान प्राय 37,724 जन विस्थापित आश्रय नहीं। उपर आसाम विभिन्न अंचल सेना, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, अग्निशम और आसाम पुलिस मिलित भाव उद्धार कार्य चलाइछन्ति। राज्यर 763 ग्राम जलमग्न होइथिबा बेले 48,742 हेक्टर अधिक चाष जमी नष्ट हो जाइछि। नुमालीगढ़ निकट में धनसिरी नदी एवं विवाद संकेत उपरे प्रभावित होउथिबारु आखपाख अंचल उपरे तीक्ष्ण नजर रखा जाइछि।